देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मोह स्नेह सकोच बस सन्मुख, कही न बैन दर्शन तृपित नयाज लगी, प्रेम पियासे नैन। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मैंने भी प्रेम और संकोच बस कभी सामने मुंह नहीं खोला। प्रेम के प्यासे मेरे नेत्र आज तक प्रभु के दर्शन से तृप्त नहीं हुए। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। वेद न सक्यउ सई मोर दुलारा, नीच बीच जननी मिस पारा। यहूँ कहत मोहि आज न शोभा, अपनी समुझ साधु सुच को भाव। परंतु विधाता मेरा दुलार न सह सका। उसने नीच माता के बहाने मेरे और स्वामी के बीच अंतर डाल दिया। यह भी कहना आज मुझे शोभा नहीं देता, क्योंकि अपनी समझ से कौन साधु और कौन पवित्र हुआ है। जिसको दूसरे साधु और पवित्र माने वही साधु है। मातु मंद में साधु सुचाले, उरयस आनत कोटि कुचाले। फरई की कोदव बाली सुसाले, मुक्ता प्रसव की संबुक काली। माता नीच है और मैं सदाचारी और साधु हूँ, ऐसा हृदय में लाना ही करोड़ दुराचारों के समान है। क्या कोदो की बाली उत्तम धान फल सकती है? क्या काली घोंघी मोती उत्पन्न कर सकती है? सपने दो सकले सुन काहू, मोरे अबाग उदधि अवगाहू। बिन समुझे निज अग परिपाकू, जारि उजाय जननि कहि काकू। स्वप्न में भी किसी को दोष का लेस भी नहीं है। मेरा भाग्य ही अथाह समुद्र है। मैंने अपने पापों का परिणाम समझे बिना ही माता को कटु वचन कहकर व्यर्थ ही जलाया। हृदय हे रिहारऊ सब ओरा, कई भांति भले भल मोरा। गुर गोसाई साहिब सिय रामू, लागत मोहिनीक परिणामू। मैं अपने हृदय में सब ओर खोज कर हार गया। मेरी भलाई का कोई साधन नहीं सूझता। एक ही प्रकार भले ही निश्चय ही मेरा भला है। वह यह है कि गुरु महाराज सर्वसमर्थ हैं और श्री सीताराम जी मेरे स्वामी हैं। इसी से परिणाम मुझे अच्छा जान पड़ता है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। साधु सभा गुरु प्रभु निकट, कहूँ सुथल पसति भाव। प्रेम प्रपंच के झूठ फुर, जाने मुनि रघुराऊ। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। साधुओं की सभा में गुरु जी और स्वामी के समीप इस पवित्र तीर्थ स्थान में मैं सत्य भाव से कहता हूँ कि यह प्रेम है या प्रपंच, छल कपट, झूठ या सच, इसे सर्वज्ञ मुनि वशिष्ठ जी और अंतर्यामी श्री रघुनाथ जी जानते हैं। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। भूपति मरण प्रेम पनु राखी, जननी कुमति जगत सब साखी। देख न जाहि बिकल महतारी, जरहि दुसह जरपुर नर नारी। प्रेम के प्रण को निभाह कर महाराज पिताजी का मरना और माता की कुबुद्धि, दोनों का सारा संसार साक्षी है। माताएं व्याकुल हैं, वह देखी नहीं जाती। अवधपुरी के नर नारी दुसह ताप से जल रहे हैं। मही सकल अनरथ कर मूला, सो सुन समुझ सहु सब सूला। सुन सब गवन कीन रघुनाथा, कर मुनि बेस लखन सिय साथा। बिन पान हिन पया देहि पाए, शंकर साखी रहु यही घाये। बहुरि निहारि निषाद सनेहु, कुलिस कठिन उर भयउ न बेहु। मैं ही इन सारे अनर्थों का मूल हूँ। यह सुन और समझकर मैंने सब दुख सहा। श्री रघुनाथ जी, लक्ष्मण जी और श्री सीता जी के साथ मुनियों का सवेश धारण कर बिना जूते पहने पांव
प्यादे पैदल ही वन को चले गए। यह सुनकर शंकर जी साक्षी हैं, इस घाव से भी मैं जीता रह गया। यह सुनते ही मेरे प्राण नहीं निकल गए। फिर निषाद राज का प्रेम देखकर भी इस वज्र से भी कठोर हृदय में छेद नहीं हुआ, यह फटा नहीं। अब सब आँखिन देखे आए, जियत जीव जड़ सब ही सहाय। जिनहि निरखि मग सापिन बीछी, तजहि बिबस बिसुतामस तीछी। अब यहाँ आकर सब आँखों देख लिया, यह जड़ जीव जीता रहकर सभी सहावेगा। जिनको देखकर रास्ते की सांपिनी और बीछी भी अपने भयानक विष और तीव्र क्रोध को त्याग देती हैं। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। तेरा रघुनंदन लखन सिय, अनहित लागे जाहि। तासु तनय तज दुसह दुख, दैव सहावै काहि। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। वे ही श्री रघुनंदन लक्ष्मण और सीता जी, जिसको शत्रु जान पड़े, उस कैकेयी के पुत्र मुझको छोड़कर दैव दुसह दुख और किसे सहावेगा। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सुनयति बिकल भरत बरबानी, आरति प्रीति विनय नय सानी। शोक मगन सब सबाख भारू, मनहु कमल बन परउ तुसारू। अत्यंत व्याकुल तथा दुख प्रेम विनय और नीति में सुनी हुई भरत जी की श्रेष्ठ वाणी सुनकर सब लोग शोक में मग्न हो गए। सारी सभा में विषाद छा गया, मानो कमल के वन पर पाला पड़ गया हो। कही अनेक विधि कथा पुरानी, भरत प्रबोध कीन मुनि ज्ञानी। बोले उचित बचन रघुनंदु, दिन कर कुल कैरव बन चंदु। तब ज्ञानी मुनि वशिष्ठ जी ने अनेक प्रकार की पुरानी ऐतिहासिक कथाएं कहकर भरत जी का समाधान किया। फिर सूर्य कुल रूपी कुमुदवन के प्रफुल्लित करने वाले चंद्रमा श्री रघुनंदन उचित वचन बोले। तात जाय जिय करहूँ गलानी, सयधीन जीव गति जानी। तीन काल त्रिभुवन मत मोरे, पुण्य सिलोक तात तर तोरे। हे तात, तुम अपने हृदय में व्यर्थ ही ग्लानि करते हो। जीव की गति को ईश्वर के अधीन जानो। मेरे मत में भूत भविष्य वर्तमान तीनों कालों और स्वर्ग पृथ्वी और पाताल तीनों लोकों के सब पुण्यात्मा पुरुष तुमसे नीचे हैं। उर आनत तुम पर कटिलाई, जाई लोक पर लोक नसाई। दोषो देहि जननी जड़ देई, तिन गुरु साधु सभा नहीं सेई। हृदय में भी तुम पर कुटिलता का आरोप करने से यह लोक, यहाँ के सुख यश आदि बिगड़ जाता है और परलोक भी नष्ट हो जाता है। मरने के बाद भी अच्छी गति नहीं मिलती। माता कैकेयी को तो वे ही मूर्ख दोष देते हैं जिन्होंने गुरु और साधुओं की सभा का सेवन नहीं किया। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मिटियहि पाप प्रपंच सब, अखिलय मंगल भार। लोक सुजसु पर लोक सुख, सुमिरत नाम तुम्हार। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। हे भरत, तुम्हारा नाम स्मरण करते ही सब पाप प्रपंच अज्ञान और समस्त मंगलों के समूह मिट जाएंगे तथा इस लोक में सुंदर यश और परलोक में सुख प्राप्त होगा। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। कहूँ स्वभाव सत्य शिव साकी, भरत भूमि रह राउर राखी। तात कुतरक करहु जन जाए, बैर पे मन दुरई दुराए। हे भरत, मैं स्वभाव से ही सत्य कहता हूँ, शिव जी साक्षी हैं। यह पृथ्वी तुम्हारी ही रखी पर रही है।
हे तात तुम व्यर्थ कुतर्क ना करो, बैर और प्रेम छिपाए नहीं छिपते। मुनिगण निकट बिहग मृग जाहि, बाधक बधिक बिलोक पराहि। हितयन हित पशु पक्षी उजाना, मानुष तनु गुण ज्ञान निधाना। पक्षी और पशु मुनियों के पास बेधड़क चले जाते हैं, पर हिंसा करने वाले बधिकों को देखते ही भाग जाते हैं। मित्र और शत्रु को पशु पक्षी भी पहचानते हैं, फिर मनुष्य शरीर तो गुणों और ज्ञान का भंडार ही है। तात तुम्हें मैं जानऊ नीके, करऊँ काह समंजस जी के। राख्यूं राय सत्य मोहि त्यागे, तनु परिहर्यउ प्रेम पन लागे। हे तात मैं तुम्हें अच्छी तरह जानता हूँ, क्या करूँ जी में बड़ा असमंजस दुविधा है। राजा ने मुझे त्याग कर सत्य को रखा और प्रेम पण के लिए शरीर छोड़ दिया। तासु बचन मेटत मन सोचो, तेहि ते अधिक तुम्हार संकोचो। तापर गुर मोहि आयसु दीना, अवस जो कहूँ चहु सोई कीना। उनके वचन को मेटते मन में सोच होता है, उससे भी बढ़कर तुम्हारा संकोच है। उस पर भी गुरु जी ने मुझे आज्ञा दी है, इसलिए अब तुम जो कुछ कहो अवश्य ही मैं वही करना चाहता हूँ। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मन प्रसन्न कर सकुच तजी, कहूँ करो सोई आज। सत्य संध रघुबर बचन, सुनिभा सुखी समाजु। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। तुम मन को प्रसन्न कर और संकोच को त्याग करके जो कुछ कहो मैं वही करूं। सत्य प्रतिज्ञ रघुकुल श्रेष्ठ श्री राम जी का यह वचन सुनकर सारा समाज सुखी हो गया। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सुरगन सहित सभय सुर राजू, सोचहि चाहत हो नय काजू। बनत उपाउ करत कछु नाही, राम शरण सब गे मन माही। देवगणों सहित देवराज इंद्र भयभीत होकर सोचने लगे कि अब बना बनाया काम बिगड़ना ही चाहता है, कुछ उपाय करते नहीं बनता। तब वे सब मन ही मन श्री राम जी की शरण गए। बहुरी विचारी परस्पर कहीं, रघुपति भगत भगत सब अहीं। सुध कर अम्बरीश दुर्वासा, भेसुर सुरपति निपट निराशा। फिर वे विचार करके आपस में कहने लगे कि श्री रघुनाथ जी तो भक्त के वश में हैं। अम्बरीश और दुर्वासा की घटना याद करके तो देवता और इंद्र बिल्कुल ही निराश हो गए। सहे सुरन बहु काल विषादा, नर हरि क्रिये प्रगट प्रहलादा। लग लग कान कहीं धुनि माता, अब सुर काज भरत के हाथा। पहले देवताओं ने बहुत समय तक दुख सहे, तब भक्त प्रहलाद ने ही नृसिंह भगवान को प्रकट किया था। सब देवता परस्पर कानों से लग लगकर और सिर धुनकर कहते हैं कि अब इस बार देवताओं का काम भरत जी के हाथ है। आन उपाउन देखिय देवा, मानत राम सुसेवक सेवा। हिय समेप सुमिरहु सब भरतहि, निज गुणशील राम बस करतहि। हे देवताओं, कोई उपाय नहीं दिखाई देता। श्री राम जी अपने श्रेष्ठ सेवकों की सेवा को मानते हैं, अर्थात उनके भक्त की कोई सेवा करता है तो उस पर बहुत प्रसन्न होते हैं। अतएव अपने गुण और शील से श्री राम जी को बस में करने वाले भरत जी का ही सब लोग अपने अपने हृदय में प्रेम सहित स्मरण करो। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सुनि सुर मत सुर गुर कहऊँ,
भल तुम्हार बड़ भागु सकल सुमंगल मूल जग भरत चरण अनुराग देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। देवताओं का मत सुनकर देवगुरु बृहस्पति जी ने कहा, अच्छा विचार किया, तुम्हारे बड़े भाग्य हैं। भरत जी के चरणों का प्रेम जगत में समस्त शुभ मंगलों का मूल है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जय श्री राम।